Hello friends, right now we are in the Cafe Vihar and we are in Vashi. So I came with my office colleagues and all that. So यहाँ पे I will give you the review. It's a good place for snacks and even for the other items also. So खाना वगैरह काफ़ी अच्छा है यहाँ का. तो हम लोग टेस्ट करते हैं and we'll give you the review very soon. We have ordered for a grilled cheese sandwich and यहाँ पे क्या था? Onion उत्तपम ना? रवा मसाला डोसा. रवा मसाला डोसा. सो देखिए यहाँ पे जूस है और वाटरमेलन जूस इज देयर. और ये कौन सा डोसा है? दिस इज रवा डोसा. तो ये रवा डोसा है, क्रिस्पी रवा डोसा है यहाँ पे. तो जो खाने वाले थे वो भाग गए हैं, तो आएंगे तो उसका हम उनका लेते हैं. मैम से हेलो. हेलो. तो फाइनली हम लोग का सैंडविच आ गया. दैट इज़ अ ग्रिल्ड सैंडविच एंड वेफर्स एक्स्ट्रा मंगाए हमने, इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा अलग से. इसको आपका वेट कर रहे हो. देखो कैसे मजे मजे लेके खाया जा रहा है. मैं खूबसूरत बालों के साथ ये खूबसूरत प्यारा सा टेस्टी रवा डोसा खाया जा रहा है. तो कमेंट वही कर रहे हैं, हमें खाने में फोकस करते. अबे ठंडा हो जाएगा खाना. चलो ना. बस बस. अरे मूवी नहीं बनानी है, शॉर्ट लो, लंबी हो जाएगा. और भी वीडियो होगा. मैम ये ले लीजिए. एक में 2 बटुके आ जाएंगे. हेलो फ्रेंड्स, राइट नाउ वी आर अगेन, मैं कैफ़े वीआर में आया था एंड आज हम लोग ने छोला भटूरा मंगाया एंड सैंडविच एज यूजुअल फेवरेट डिश और कुछ और आइटम्स मंगाएंगे. तो विल गिव यू द रिव्यू ऑफ द रेस्टोरेंट एंड इट्स अ गुड प्लेस टू हैव स्नैक्स एंड लंच एंड एवरीथिंग. सो आप आ रहे हैं इस साइड में वाशी में, डेफिनेटली शुड ट्राई दिस रेस्टोरेंट. हाँ मैम. आप देख लेंगे ना. पूरा नहीं खाऊंगी. मैं गुड़िया के से एक और बाइट ले लूँगा ना. बस स्पेशल चाय मिलेगा यहाँ पे? स्पेशल चाय मिलेगा? एक चाय. शक्कर रखना मीडियम रखना. अभी तुरंत? अरे बाद में आएगा ना, वो खाने के बाद. अभी लेके आ गया तो मेरा उसको पिला देंगे. किसको पिलाएंगे? ये